गाइस आज हमारे खेत के पीछे 2 नए प्रकार के पक्षी आए हैं। ये देखिएगा, एक तो एकदम टाइगर जैसा रहता है, टाइगर के जैसा रहता है, वैसा ही ऊपर से चोटी भी है। मैं वहाँ से जाकर दिखाता हूँ। वो देख लीजिएगा गाइस, वहाँ मकई के पेड़ थे पर गाइस वो सब जा रहे हैं। गाइस हम जा रहे हैं। गाइस आवाज़ सुन लीजिए, वो रहे, वो देख लीजिए गाइस, हमारे पास में जा रहे हैं। वो देखिए गाइस, उन्हें उड़ाते हैं, वो उड़ते हैं कि नहीं ये चेक करते हैं। देखिए गाइस पूरे अच्छे से उड़ चुके हैं, कितना दूर दूर तक जा रहे हैं, कितना जोर से चिल्ला रहे हैं, ये देख लीजिए। वो देख लीजिए गाइस, लाइक और सब्सक्राइब करिएगा।